फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त राम मल्लानी, गोनाल एजेंसी साकोली से। आज मैं आपको हैवेल्स के लॉयड सीरीज़ का वॉशिंग मशीन उसका एक डेमो देने जा रहा हूं छोटा सा, और फीचर्स बताऊंगा मैं आपको उसके कुछ। 7 किलो का वॉशिंग मशीन है, ये सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो आपको 5 स्टार रेटिंग के साथ में देखने के लिए मिल जाएगा। और इसको जो वारंटी रहेगी वो 5 साल की वारंटी रहेगी। वॉश मोटर की वारंटी है इसकी 5 साल की। और जैसा कि आप इसको देख सकते हैं, ये पूरी तरह से फाइबर बॉडी में है, प्लास्टिक का बॉडी है, इसका रस्ट प्रूफ है। तो चलो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका कंट्रोल पैनल देखेंगे। कंट्रोल पैनल आपको सबसे पहले क्या मिल जाता है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मिल जाएगा यहाँ पे वाटर इनलेट पॉइंट। यहाँ पे आपका पानी जिससे अंदर जाएगा वो पाइप लगेगा यहाँ पे, और ये आपको वाटर इनलेट बटन मिल जाती है एक। इस बटन को अगर आप इस साइड रखेंगे लेफ़्ट साइड में, तो देखिए यहाँ पर आपको वॉश लिखा हुआ दिख रहा है। इसका मतलब जो पानी है वो वॉशर में जाएगा, इस साइड जाएगा, वॉशर में जाएगा आपके पानी। और अगर आप उसी बटन को राइट साइड में अगर घुमा देते हैं तो वो जाएगा आपके स्पिनर में। ये देखिए यहाँ पे आपको स्पिन लिखा हुआ दिख रहा होगा, वो जाएगा आपके स्पिनर में, पानी जाएगा यहाँ पर। उसके बाद आ जाते हैं आपके वॉश टाइमर पे, जिसमें 15 मिनट तक का टाइम दिया हुआ है कंटिन्यू में, और 15 मिनट से ज़्यादा का दिया हुआ है 35 मिनट्स तक सोक करते हुए। अब सोक यानी क्या, अगर आप 15 मिनट तक के इसको चलाते हैं तो कंटिन्यू जो है वॉशिंग मशीन कपड़ों को धोते रहेगी। अगर आप 15 मिनट से ज़्यादा का टाइम लेते हैं तो ये कपड़ों को सोक करेगी और वॉश करेगी। सोक यानी कपड़े जब जो है भिगो के रखना और उनको धोना। इसके बाद हम चलते हैं हमारे वॉश सिलेक्टर की तरफ। वॉश सिलेक्टर में हम आपको 3 पॉइंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे यहाँ पर। अब जैसे आप इस कंट्रोल पैनल को देख रहे हैं, इसमें आपको सिर्फ 4 पॉइंट्स दिए हुए गए हैं, कुछ इसमें 5 भी दिए हुए होते हैं। जो मैंने आपको लॉयड का इसके पहले 8.5 kg का बताया था, उसमें 4 ये वाले बटन्स थे और एक बटन थी वाटर इनलेट की। तो उस वाले मशीन में जो था, यहाँ पे आपको एक वॉश टाइमर मिल रहा था, एक वॉश सिलेक्टर यहाँ पे मिल रहा था, उसके बाद में आपको ड्रेन का पॉइंट मिल रहा था, और फिर आपका स्पिन टाइमर मिल रहा था। यहाँ पे आपका वॉश सिलेक्टर के साथ में ही ड्रेन का भी पॉइंट दे दिया है। अब जैसे इस वॉशिंग मशीन में आप अगर बटन को लेफ़्ट साइड घुमाते हैं तो जो आपका पानी जो रहेगा, जो आपके वॉशर में पानी जमा हुआ है, वो गंदा पानी अगर आपको ड्रेन करना है, बाहर निकालना है वॉशिंग मशीन से, तो इस वाटर आउटलेट पाइप के थ्रू, जो कि ये यहाँ पर लगा हुआ है, इसके थ्रू आपका पानी जो है वो बाहर निकल जाएगा। इस बटन को अगर आप बीच में रखेंगे तो आपका कपड़े वॉश होना चालू हो जाएंगे। इसमें ये नॉर्मल है, नॉर्मल यानी नॉर्मल पे आप जो रेगुलर कपड़े हैं आपके वो वॉश कर सकते हैं। उसके बाद आप थर्ड ऑप्शन है इसमें स्ट्रॉन्ग। तो स्ट्रॉन्ग यानी स्ट्रॉन्ग में जैसे कोई ज़िद्दी दाग वाले कपड़े हैं, वाइट शर्ट हो गई, आपके जीन्स हो गए, उस टाइप के कपड़े आप इसमें धो सकते हैं। उसके बाद आ गया आपका स्पिन टाइमर। स्पिन टाइमर में आपको 5 मिनट तक का टाइम दिया होता है, जो आपके कपड़ों को ड्राई करता है, आपका ड्रायर को चालू करता है ये बटन से। इस बटन से आपका ड्रायर चालू होगा। अब आगे चलते हैं। इस वॉशिंग मशीन में जो है ये जो ढक्कन है ये अलग हो जाएगा, और ये यहाँ पर आप हैंग कर सकते हैं। इस ढक्कन में जो ये एक हुक दिया हुआ है, ये हुक होता है इसलिए ताकि आप इसको हैंग करके रख सकें। जब भी आप अपनी वॉशिंग मशीन को यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको यहाँ पर इधर उधर न रखते हुए इसको यहाँ पे हैंग कर सकें, लटका के रख सकें, उसके लिए ये हुक दिया होता है। अब देखते हैं इसमें आपको क्या क्या मिल जाएगा। तो इसमें आपको सबसे पहले मिलता है वाटर इनलेट पाइप, एक ये कैप मिल जाएगी आपको, जो कि आपके ड्रायर में, आपके स्पिनर में आपको काम में आएगी। और उसके बाद आपको मिलेगा यूज़र मैनुअल प्लस एक वारंटी कार्ड। ये 7 किलो का वॉशिंग मशीन है। इसमें आपको जो ये व्हील्स हैं ये कुछ अलग मिल जाएंगे। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हर वॉशिंग मशीन में आपको कुछ यूनिक मिलेगा, कुछ अलग मिलेगा। इसका वॉशर आप देख सकते हैं। आपको इसमें जो है मैजिक फ़िल्टर भी मिल रहा है, प्लस इसमें एक एडिशनल चीज़ दी हुई है, वो ये है डिटर्जेंट बॉक्स। आपको डिटर्जेंट अलग से ऊपर से डालने की ज़रूरत नहीं है। आप जब भी कपड़े वॉश कर रहे हैं आपको यहाँ पे अपना वाटर इनलेट पाइप लगाना है, आप वॉश पर रख दीजिए, यहाँ पे आपका डिटर्जेंट डाल दीजिए और इसको जो है इस तरह से बंद कर दीजिए।
जैसे यहाँ से पानी आएगा तो पानी के साथ में जो आपका डिटर्जेंट है वो भी कपड़ों में जाता जाएगा डायरेक्ट। आपको अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे डाल के रख दीजिए, वो धीरे धीरे जो है उसमें जाते जाएगा डिटर्जेंट। इसके बाद हम देखेंगे आपका स्पिनर। ये देखिए, आपको स्पिनर का भी साइज़ एकदम अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा, प्लस पूरी बॉडी जो है फाइबर की है, तो रस्ट पकड़ने का कोई चांस नहीं है इसमें। रस्ट प्रूफ बॉडी है, पूरी रस्ट प्रूफ बॉडी रहेगी। प्लस इसमें जो है, जैसे मैंने आपको बताया अभी कि 7 किलो का वॉशिंग मशीन है, तो 7 किलो का वॉशिंग मशीन जो है वो अगर आपके घर पे 4 या 5 मेंबर्स हैं तो 7 किलो का वॉशिंग मशीन आपके लिए सफिशिएंट है। इसमें आप डबल बेड का जो ब्लैंकेट है वो भी वॉश कर सकते हैं, डबल बेड की बेडशीट भी वॉश कर सकते हैं। अच्छा स्पेस आपको इसमें मिल जाता है, और 5 साल की वारंटी के साथ में आपको ये मिल रहा है। लॉयड का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, ग्रे कलर में है ये, ग्रे और वाइट कलर में। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।